दोस्तों नमस्कार, मैं भीम। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल बी आयुर्वेद ज्ञान। दोस्तों थंबनेल पर देख लिए होंगे वीडियो किस टॉपिक पर है। इसी तरह का नॉलेजेबल वीडियो देखने के लिए आप मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, एक प्यारा सा कमेंट कीजिए, लाइक कीजिए और अपने दोस्तों में शेयर कर दीजिए। दोस्तों आपका ज़्यादा समय न लेते हुए मैं चलता हूँ डायरेक्ट वीडियो के टॉपिक पर। तो दोस्तों आज के वीडियो का टॉपिक है छाती में कफ जम जाने पर क्या करना चाहिए। तो दोस्तों चलिए आपको बताता हूँ इस वीडियो के माध्यम से। 25 ग्राम अलसी को थोड़ी सी कुचलकर 400 ग्राम पानी में खूब उबालें। जब पानी 100 ग्राम रह जाए तो उसे उतार कर अलसी को उसमें से अलग करके पानी को छानकर उसमें 15 ग्राम मिश्री मिला लें। फिर इसे काढ़े को एक घंटे के बाद दिन में कई बार पिलाने से या पीने से छाती पर जमा हुआ सारा कफ बाहर निकल जाता है। यह प्रयोग तब तक जारी रखना चाहिए जब तक छाती से बलगम कफ साफ ना हो जाए। तो दोस्तों वीडियो यहीं तक था। वीडियो यहाँ तक देखने के लिए धन्यवाद। और दोस्तों वीडियो पसंद आया हो तो लाइक और शेयर कर दीजिए। फिर मिलेंगे किसी नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक में।